हे एवरीवन, सो बारिश का सीजन है, सब बीमार पड़ रहे हैं। हर घर में फीवर, कॉफ एंड कोल्ड हो रहा है और ऐसे में खाना खाना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है। बट रिकवरी के लिए बॉडी को न्यूट्रिशन देना इज वेरी इंपॉर्टेंट। तो मैंने बनाया मेरा ये चिकन सूप की रेसिपी विथ ऑल एसेंशियल इंडियन हर्ब्स एंड स्पाइसेस। इट्स वेरी हाई इन प्रोटीन जो रिकवरी में मदद करते हैं एंड इसका जो टेस्ट है वो बच्चे बूढ़े सबको अच्छा लगेगा। This soup is ideal for people who are suffering from fever or who are recovering from fever. कैप्शन में मैंने रेसिपी दे दिया है, आप लोग चेक कर लीजिए और मेरे पेज को फॉलो कर ले ऐसे इन्फॉर्मेटिव टिप्स के लिए।